बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम दोस्तों को तुहाडे अपने यूट्यूब चैनल लैया ट्रैक्टर दे खुश आमदीद आखना। ट्रैक्टर जी फीएट 640 मॉडल 1979 फॉर सेल। तुसीं देख लो बैक टायरां की पोजीशन हैगी है, ज़बरदस्त कंडीशन है टायरां की। और फ्रंट टायर तुसीं देख सो और पेटी शो भी तुसीं देख सकते हो। मालिक दे बकौल जी ट्रैक्टर का शो और पेटी शो जेनुइन है, कोई मैच वगैरह नहीं होया और तकरीबन अपनी कंडीशन दे विच है ट्रैक्टर। इंजन की पोजीशन मालिक 16 ने दस रहा, टायर तकरीबन 14 तो 15 ने दस रहा जी। फ्रंट तो ट्रैक्टर की लुक देख लो, फ्रंट ब्लेड नाल होएगा। पिछला टायर देख लो, वलैती रिम इस टाइप की ड्रो बार नाल होएगी ट्रैक्टर दे जी। और चार चीज़ां ट्रैक्टर दे नाल आफ्टर मार्केट है जी। फ्रंट ब्लेड, छत, ड्रो बार और पावर स्टेयरिंग, चार चीज़ां ये नाल होणगियां ट्रैक्टर दे नाल मिलणगियां। और ट्रैक्टर नूं जो नंबर लग्या होया जी मेला मियाँ अली पंजाब का नंबर है, मियाँ अली का नंबर लग्या होया। और मालिक का कहना जी ट्रैक्टर बिल्कुल ओके है, कोई खर्च करने की लोड़ नहीं है। पावर स्टेयरिंग देख लो तुसी लगी हुई है, पेटी शो देख सकते हो तुसी। मेरे भाई ट्रैक्टर की जी मालिक डिमांड कर रहा 9.25 लाख रुपया डिमांड है दी। और तकरीबन 9 के लगभग ट्रैक्टर तुहानूं मिल सकता है। चार चीज़ां नाल ट्रैक्टर के आफ्टर मार्केट और तकरीबन 8 लाख रुपया डिमांड मंग रहा ट्रैक्टर की। और ये नॉर्मल है। इन्फॉर्मेशन है मेरे भाई जी सानू मिली, साढ़े तक पहुँची, तुहाडे नाल शेयर कर दी। साड़ी इन्फॉर्मेशन चंगी लगे तो फिर इन्हूं लाइक और शेयर जरूर कर देना। इंशाअल्लाह जी नवीं वीडियो नाल मिलांगे। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।